छोले मसाले आपने कई बार खाए होंगे और कई तरह से बनाए होंगे, लेकिन आज जो रेसिपी बनने जा रही है वो है लाहौरी छोले पनीर रेसिपी। है ना, बिल्कुल अलग सी डिश, खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आप और आपके घर वालों को बहुत ही पसंद आएगी। आज मैं आप लोगों के साथ लाहौरी छोले पनीर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम छोलों को ले लिया। इसको मैंने 6 से 7 घंटे पहले भिगो दिया था। और इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज और 2 हरी मिर्चों का पेस्ट बना लिया है। 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है। 1 प्याली दही ले लिया है। 2 लाल मिर्चों को कूट लिया है। 200 ग्राम पनीर ले लिया है। यहाँ पर 1 गिलास दूध ले लिया है। यहाँ पर कुछ पाउडर मसाले, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, 1 छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा, 4 से 5 काली मिर्च, 2 लौंगे, 1 बड़ी इलायची, 1 चुटकी हींग, 2 तेज पत्ता, आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी। सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में छोलों को गला लेते हैं। अब इसमें प्रेशर कुकर में छोलों को डाल दें और 1 गिलास पानी डाल दें। इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाल दें। अब छोलों को गलने के लिए रख देते हैं 20 मिनट के लिए। छोलों को अब चेक कर लेते हैं। छोले हमारे गल चुके हैं। देखिए, बिल्कुल गल गए हैं, छूने से बिल्कुल अच्छे से गल चुके हैं, पता चल रहे हैं। अब हम इसकी ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं छोलों की। चलिए इसे शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले एक बर्तन में सरसों का तेल डाल दें, 4 बड़े चम्मच। तेल हमारा जब गर्म हो जाए तो उसमें सारे बाकी मसाले डाल देंगे। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें तेज पत्ता डाल दें और बाकी का जो साबुत मसाला निकाला था वो डाल दें। अब इसे 1 से 2 मिनट भून लें अच्छे से। मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है, इसकी खुशबू आ रही है। अब इसमें हम प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देते हैं। अब इसे चलाते हुए अच्छे से 3 से 4 मिनट तक भून लें। प्याज को अच्छे से भून लें चलाते हुए। प्याज हमारी हो चुकी है। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे चलाते हुए 2 से 3 मिनट तक भून लें अच्छे से लहसुन अदरक को, क्योंकि इसकी स्मेल निकल जाएगी। अच्छे से भूनने से कच्चापन नहीं रहेगा इसका। लहसुन अदरक का पेस्ट अच्छे से भुन चुका है। देखिए, इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें दही डाल लेंगे। दही को चलाते हुए पका लें जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता। इसको चलाते हुए ही पकाएं क्योंकि ये फटेगा नहीं। अच्छे से चला लें इसे। दही हमारा अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें सारे मसालों को ऐड कर देते हैं जो हमने निकाले थे। आधी छोटी चम्मच नमक डाला है इसमें मैंने। अच्छे से पका लें, 5 से 10 मिनट चलाते हुए भून लें अच्छे से। देखिए, भुन चुका है हमारा अच्छे से, इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इधर अपने पनीर को फ्राई कर लेते हैं। उधर ग्रेवी तैयार हो चुकी है। इसे हल्का हल्का फ्राई कर लें। फ्राई होने से इसका मज़ा दोगुना हो जाता है और ये टूटता भी नहीं है। इसे हल्के से फ्राई कर लें चलाते हुए। पनीर को पलटते हुए कर लें, नीचे से लगे नहीं। और इधर हमारी ग्रेवी भी तैयार हो रही है साथ साथ में। बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगी छोले लाहौरी पनीर रेसिपी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बन चुकी है हमारी इधर। अब हम इसमें छोलों को डाल देते हैं।
इसे छोलों के साथ 5 मिनट के लिए पका लेंगे अच्छे से चलाते हुए। अब हम इसमें छोलों का जो पेस्ट बना लिया था वो डाल देंगे। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। छोले हमारे पक चुके हैं। अब हम इसमें दूध को ऐड कर देंगे। हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि ये लाहौरी छोले पनीर की रेसिपी है। दूध से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। हमारे छोलों में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें पनीर को ऐड कर देंगे। पनीर हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे पनीर के साथ पका लेंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, इसका कलर, टेस्ट सब कुछ बहुत बढ़िया आएगा इसका। अब हम इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच। अब इसे हम पका लेंगे पनीर के साथ छोलों को 5 मिनट के लिए। अब हम इसे रख देते हैं। छोले हमारे बनके तैयार हैं। वाह कितने बढ़िया लग रहे हैं। छोले लाहौरी पनीर की रेसिपी बनके तैयार है। अब हम इसे खाने के लिए निकाल लेते हैं। आप इसे पूरी और कुलचे के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेंगी खाने में। आप इसे ज़रूर बनाएं और कमेंट्स करके बताएं कि आपके छोले लाहौरी पनीर की रेसिपी कैसी बनी है। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।